हाँ जी, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक-ठाक होंगे। आज हम आपको दिखाएँगे, ये देखिएगा सुंदर रूपा प्लांट इसका नाम है। इसके फूल जो हैं गुच्छे में आते हैं और ये काफ़ी लंबे समय तक रहते हैं। जैसे एक जोरा प्लांट के फूल आते हैं, कुछ इसी तरह से लगते हैं, लेकिन उससे कुछ थोड़ा डिफरेंट हैं, ज़्यादा अच्छे खूबसूरत हैं, गुच्छे में हैं। बस पत्ते थोड़ा डिफरेंट हैं, जैसे कि नाग चंपा के पत्ते होते हैं, इसी तरह से इसके पत्ते हैं, जैसे पपीते के पत्ते कटिंग में होते हैं। काफ़ी अच्छा खूबसूरत हार्डी प्लांट है, परमानेंट चलने वाला है, ज़्यादा महंगा नहीं है, आप आसपास की किसी भी नर्सरी से ले सकते हैं। और अगर आप ये प्लांट जो है लेना चाहते हैं और आपके आसपास ना मिले तो डिस्क्रिप्शन में मैं एक नंबर आपको दूंगा, आप उस पर बात कर सकते हैं। आप ज़मीन पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनिक पेड़ पौधे फल फूल सब्जी लगाइए, केमिकल से बचिए, दूसरों को केमिकल से बचाइए। मेरी वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक करें, दूसरों को शेयर करें। आपका बहुत